हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग आज खैरियत से होंगे। बहुत से लोगों ने मुझसे कमेंट्स बॉक्स में सवाल पूछा था कि आप पेन और स्वेलिंग के लिए कब वीडियो बनाएंगे। आज मैं पेन और स्वेलिंग के लिए बना रहा हूँ। ये होम्योपैथिक की बहुत मशहूर और बाअसर दवा है जिसका नाम है गिलथेरिया। आज मैं आपको गिलथेरिया क्यू के बारे में सारी नॉलेज दूंगा। ये पेन और स्वेलिंग के लिए बहुत ही असरदार होम्योपैथिक मेडिसिन है, चाहे आपके हाथ में हो या पैर में हो या घुटनों में हो। ये बहुत असर दिखाती है पेन में और स्वेलिंग में। और ये सciatica के दर्द के लिए बहुत ही अच्छी दवा है। इसको आप 20-20 कतरे दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल करें, यानी सुबह, दोपहर।